तो बची हुई रोटी के साथ आप क्या करते हो? मैं तो अक्सर यही बना लेता हूँ, क्योंकि बची हुई रोटी से इससे अच्छी रेसिपी नहीं बन सकती। तो मैंने रोटी को काटकर गर्मा गर्म तेल में डाल दिया है और गैस का फ्लेम मीडियम पे रखा है। और जब तक रोटी फ्राई हो रही है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेंगे। तो मैंने ले लिया है 1 टमाटर, 1 प्याज, थोड़ी सी हरी धनिया, 1 हरी मिर्च और नींबू का जूस। इसे हल्का सा मिला लेंगे। फिर मैंने इसमें डाल दिया है आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, स्वाद अनुसार नमक, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। फिर इसे मिला लेंगे और रोटी का भी कलर बदल चुका है तो इसे भी निकाल लेंगे। फिर डाल देंगे चीज और हमारे देसी नाचोस तैयार।